अब्दुल सलाम, अभी जा रहे हो, कैसा लग रहा है, क्या हो रहा है रास्ते में? रास्ता तो ऐसा सामने कुछ दिख ही नहीं रहा, इतनी जोर से बारिश हो रही है, पत्थर गिर रहे हैं भाई तो साहब। आप बहुत कितनी की आराम स्पीड से में जा रहे हैं? भाई साहब स्पीड 80 से ज़्यादा नहीं जा रही गाड़ी, स्पीड आराम आराम से चल रही है। इंशाल्लाह बस दुआ करो सही सलामत पहुँच जाए वहीं पे। बारिश बहुत तेज़ हो रही है जी, बस। और आप अपने बारे में बताइए। बस बैठे हैं अब्दुल सलाम के साथ, जा रहे हैं रूम, सही सलामत से पहुंच जाएं दुआएं पढ़ते हुए। बारिश है सऊदी में, दूसरी तीसरी बार देख रहे हैं बारिश। और हमारे संवाददाता जो पीछे बैठे हैं, संतोष भाई, आपका क्या कहना है? भाई सेम से वही है, ज़ोर से। बारिश बहुत तगड़ी है जी, और ये देख सकते हैं पानी, आइस के गोले भी गिर रहे हैं। बस ये दुआ है कि हम सही सलामत पहुंच जाए। ये दुआएं करिए कि हम लोग पानी देखो लग गया। बिल्कुल, ये देखिए पानी, देखिए यहाँ पे पूरा फुल एकदम, जा नहीं सकता। बहुत भर गया है पानी, एकदम रोड पूरे जाम हो चुके हैं। ये देखिए आप उधर अगर देख सकते हैं, लाइट बंद करो, लाइट बंद करो, दिख नहीं रहा, बाहर लाइट करो।